إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين ہر قسم کی تعریف و توصیف حمد و ثنا بڑائی و کبریائی عزت و جلال اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور زیبا ہے جو ہمارا خالق حقیقی معبود برحق ہے جس نے ہمیں عقل و شعور کی بنیاد پر اس کائنات میں موجود تمام مخلوقات میں سے اشرف المخلوقات بنایا بعدہ انگنت درود و سلام ہوں تمام انبیاء علیہ السلام پر خصوصاً نبی آخر الزمان رحمت للعالمین سید المرسلین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر کہ آپ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے رحمت للعالمین بنا کر مبعوث کیا آپ نے اللہ تعالیٰ کی امانت اس کی شریعت کو اللہ کے بندوں تک کما حق کو پہنچا دیا آپ کا طریقہ تعلیم اور تربیت ایسا کہ صحابہ اکرام نے اس دنیا کے نقشے کو بدل دیا اور پھر رہتی دنیا تک اللہ تعالیٰ نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے اسوے کو آپ کے معجزات کو اور بالخصوص آپ کی تعلیمات کو دین اسلام کی شکل میں محفوظ کیا معزز حاضرین خطبہ مسنونہ کے بعد سورۃ التوبہ کی ایک آیت آیت نمبر 24 آپ کے سامنے پڑھی گئی اس آیت کا تعلق دراصل ہمارے اس موضوع سے ہیں جو پچھلے دو جمعات سے موقع اور مناسبت کے لحاظ سے آپ کے سامنے گفتگو جاری و ساری ہیں پہلے جمعہ میں ہم نے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب اور تقاضے اس پر گفتگو کی اس کے بعد ہم نے سنا کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے الفت اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے تعلق ہونے کا مطلب یہ ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر آنے والے اعتراضات یا آپ کے تعلق سے بیان کی جانے والی ایسی باتیں جن کا تعلق دین اسلام سے نہیں ہے یا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جس کی طرف تعلیم و رہنمائی نہیں کی ہوں ان باتوں کے سلسلے میں دفاع کرنا دفاع رسول پر ہم نے گفتگو کی صحابہ اکرام کے غیر معمولی جو واقعات تھے اور اس کے علاوہ بھی اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں سے کیسے اللہ رب العزت نے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے مقام کو باقی رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے ان واقعات کو اللہ تعالیٰ نے رونما کیا اور آج کے خطبے میں انشاءاللہ ہم یہ جانیں گے کہ ایک مسلمان کو جب اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت ہونے کا شرف حاصل ہوتا ہے یا وہ اپنے آپ کو مومن اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا امتی قرار دیتا ہے اس دنیا میں اسے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت نصیب نہیں ہوئی وہ صحبت عظیمہ جس سے سرفراز صحابہ اکرام کی جماعت ہوئی تابعین کو بھی وہ موقع نصیب نہیں ہوا لیکن کیا یہ صرف اس دنیا کی حد تک ہی یہ شرف و مقام ہے یا پھر آخرت میں بھی کسی خوش نصیب کو یہ مقام حاصل ہو سکتا ہے جو اس دنیا میں صحابہ کے بعد تشریف لایا ہوں قیامت تک جو آنے والے امتی ہیں کیا انہیں یہ شرف نصیب ہوگا کہ وہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت کو پا سکے اللہ رب العزت کی رحمت اتنی وسیع ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انتظامات اس دنیا میں بھی کیے اور بعض ایسے مقامات اور ایسے فضائل اللہ تعالیٰ نے رکھے ہیں جو اس دنیا میں رہتے ہوئے بندہ اگر حاصل نہ کرے تو اس دنیا میں کچھ ایسے لوازمات اللہ نے رکھے ہیں واجبات رکھے ہیں کہ اگر وہ ان پر عمل کر لے
उनकी पाबंदी कर लें तो अल्लाह ताला कल क़यामत के दिन इन पर अमल करने के नतीजे में बदले के तौर पर अजर सवाब के तौर पर ये शरफ या मकाम या फजीलतें अल्लाह बंदों को अता करते हैं। तो सोहबत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये शरफ जो जमात को हासिल हुआ उन्हीं को इसका मकाम मालूम है। इब्ने मसूद रज़ी अल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दुनिया में देखा तो सबसे ज्यादा पाकीज़ा और साफ दिल अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का था, तो आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने मकाम नबुव्वत और रिसालत पर फाइज किया। उसके बाद अल्लाह ताला ने आपके अलावा तमाम इंसानों के दिलों को देखा तो सबसे ज्यादा पाकीज़ा दिल सहाबा इकराम आपके असहाब के नजर आए, तो उनको अल्लाह ताला ने आपकी सोहबत के लिए मुंतखब किया। तो ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम और मर्तबा, और आप अलैहिस्सलाम से ताल्लुक अगर एक बंदे को रखना चाहता है एक बंदा और अपने आप को वो उम्मती कहता है, तो उम्मती होने के तकाजे ये हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते गिरामी और आपका जो मकाम है, आपकी जो शान है, जो इज्जत है, एहतराम है, उसको समझते हुए अपनी जिंदगी को गुजारने की कोशिश करें। मौजूद हाज़िरीन, अभी मैंने आपके सामने खुतबा मसनूना के बाद सूरह तौबा की जो आयत पढ़ी उसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तमाम अहले ईमान से और वो लोग जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत के दावे करते हैं हर एक से अल्लाह ने खिताब किया और फरमाया कि ऐ अल्लाह के नबी आप कह दीजिए, आप अलैहिस्सलाम से यह हुक्म हुआ कि आप कह दीजिए कि अगर तुम्हारे बाप दादा और तुम्हारे औलाद, तुम्हारे भाई, तुम्हारी बीवियां या तुम्हारे रिश्तेदार और तुम्हारे माल जिनको तुम कमा रहे हो या तुम्हारी तिजारत जिसके खत्म होने या कम होने का तुम्हें खदशा लगा रहता है या तुम्हारे वो महल्लात हवेलियां जिनमें तुम रहते हो जिनको तुम पसंद करते हो, अगर याद रखो ये अल्लाह और उसके रसूल और अल्लाह और उसके रसूल अल्लाह के रास्ते में जिहाद से अजीज तर हैं तुम्हारे सामने, तो फिर फतरबसू इंतजार करो हत्ता यती अल्लाह बिअम्रिह कि अल्लाह का कोई फैसला आ जाए, अल्लाह का फैसला आ जाए तुम पर। वल्लाहु ला यहदिल कौम अल फासिकीन, अल्लाह ताला फासिक लोगों को कभी हिदायत अता नहीं करते हैं, नसीब नहीं करते हैं। इस आयत में दरअसल जिन चीजों का जिक्र किया गया, अंदाजा लगाएं कि इंसान के करीब होने वाली चीजें हैं, उसके आबा व अजदाद हैं, उसके खुद की अपनी औलाद हैं, बीवियां हैं, भाई हैं, रिश्तेदार हैं, उसकी तिजारत है, उसका माल है, उसकी प्रॉपर्टी है, जायदाद है, और इनके अलावा भी बहुत सारी चीजें, उसके घर बार की तमाम चीजें इसके पास अजीज तर और करीब तर होती हैं। अल्लाह ने फरमाया कि अगर इनकी मोहब्बत तुम्हारे दिलों में अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत से ज्यादा है तो फिर तुम्हें इंतजार करना है कि अल्लाह ताला का कोई अजाब आ जाए, अल्लाह ताला की पकड़ तुम पर आ जाए, इसका तुम्हें इंतजार करना चाहिए। अगर ये मेयार तुम्हारा घट जाए और तुम इसमें तकदीम और ताखिर करते हो, तुमने अवलियत और अफजलियत और तरजीह तुमने इस दुनियावी सामान और दुनियावी रिश्तेदारियों को अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत पर तुमने तरजीह दी है, तो तुम्हें इंतजार करना चाहिए अल्लाह ताला की पकड़ का, अल्लाह ताला का अजाब आकर के रहेगा। फिर उसके बाद अल्लाह ने फरमाया कि जो फासिक हैं, यानी जो ऐसा काम करते हैं अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत से बढ़कर किसी और को अहमियत देते हैं, वो फासिक हैं। और अल्लाह ने फरमाया कि ऐसे फासिकीन को अल्लाह हिदायत नसीब नहीं करते हैं। मालूम क्या हुआ कि जो अव्वलीन फरीजा अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत एक मोमिन बंदे के दिल में होना चाहिए, उस मकाम को वो समझे, उसको वो हैसियत दे जो अल्लाह की है, वो मकाम दे, वो एहतराम करे अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का जो मकाम है, एक मोमिन बंदे को, एक उम्मती होने वाले इंसान को ये बात समझने की जरूरत है। अगर इसमें कभी बेशी वाकई होती है तो कहीं ना कहीं उसे अपने ईमान का जायजा लेने की जरूरत है, अपने दावों को टटोलने की जरूरत है और देखना है कि मोहब्बत इलाही और मोहब्बत रसूल में वो कितना सच्चा और पक्का है। जब ये कमजोरी आ जाए, अल्लाह ने फरमाया कि ये फासिक है, ये फिस्क की अलामत, हिदायत से महरूम हो सकता है, इस फिस्क की वजह से अल्लाह ताला हिदायत से दूर कर दे। वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन, अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह ताला हिदायत नसीब नहीं करते हैं। इस आयत की तफसीर में काज़ी इयाज़ रहमतुल्लाहि अलैह ने फरमाया कि ये एक आयत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के वजूब और इसकी हुज्जियत के लिए काफी है कि आप अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करने का हुक्म अल्लाह ताला ने ये दिया है कि तुम्हें दुनिया की हर चीज कमतर महसूस हो अल्लाह के नबी के सामने, नबी की मोहब्बत के सामने हर एक चीज तुम्हें कमतर नजर आए। फिर उससे बात मालूम हुई कि हर चीज से बालातर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की मोहब्बत है, और फिर अल्लाह ने ये हम धमकी भी दी कि अगर कोई ऐसा नहीं करता है तो तरबसु इंतजार करो हत्ता याती अल्लाह बिअम्री कि अल्लाह ताला तुम पर कोई अजाब लाएगा, तुम पर अल्लाह की पकड़ आएगी, और ऐसी सूरत में जो लापरवाही करेगा वो फासिक करार दिया जाएगा। इमाम नववी रहमतुल्लाहि अलैहि फरमाते हैं कि अगर कोई बंदा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का दावा करता है और उस दावे को वो सच्चा साबित करना चाहता है या उसकी ये मोहब्बत
सच्ची है कि नहीं इसको परखना चाहता है तो उसका मेयार और उसकी अलामत ये है कि वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत की तमन्ना करे, सोहबत की तमन्ना करे। वो ये चाहे कि वो अल्लाह के नबी के साथ रहे, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मईयत हासिल हो। ये एक उम्मती को, एक मुहिब्बे रसूल को तमन्ना करने की जरूरत है। और फिर ये कब हासिल होगा? कहते हैं कि जब वो सुन्नतों पर अमल करेगा। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करते हुए आप अलैहिस्सलात वस्सलाम पर आने वाले हर किस्म के एतराज का जवाब दें और आपके खिलाफ उठने वाली हर आवाज के सिलसिले में दिफा करें, ये इंसान की मोहब्बत के सच्चे होने की अलामत है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत के सच्चे होने की अलामत है। सही मुस्लिम की रिवायत है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक कब्रिस्तान की जियारत के लिए गए। आपने वहां अस्सलामु अलैकुम दार कौमिल मुमिनीन व इन्ना इंशा अल्लाह बिकुम लाहिकून ये कलिमा आपने कहा कि आपने सलामती भेजी और मोमिनीन का जो कब्रिस्तान है उनमें जो दफन है उन पर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने सलामती भेजी और ये बात बताई कि अनकरीब हम भी तुमसे मिलने वाले, अनकरीब हम भी तुमसे मुलाकात करने वाले हैं। फिर उसके बाद आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया वदितु अन्ना कद रअयना इख्वानना, मेरी ये चाहत है कि मैं अपने भाइयों को देख पाता, अपने भाइयों की मईयत और मेरे भाइयों को देखना मुझे नसीब होता। सहाबा इकराम ने फरमाया अवलसना इख्वाना का या रसूल अल्लाह, अल्लाह के नबी के हम आपके भाई नहीं है? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया अंतुम अस्हाबी व इख्वानना अल्लदीना लम यातू बादू, तुम तो मेरे अस्हाब हो, तुम तो मेरे सहाबा हो जिनको मेरी सोहबत के लिए अल्लाह ताला ने मुंतखब किया है। मेरे भाई वो हैं जो अभी तक आए नहीं हैं, तुम्हारे बाद आने वाले हैं। मेरे भाई वो हैं जो तुम्हारे बाद आने वाले हैं। फिर सहाबा इकराम ने पूछा कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम आप कैसे पहचानेंगे उन्हें, जिनको आपने देखा नहीं आप उनको पहचानेंगे कैसे? ये इश्काल था, सवाल था सहाबा इकराम का। तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, फरमाया कि वजू के आसार से मैं कल कयामत के दिन पूरी भीड़ में, पूरे इंसानों के दरमियान वजू के जो आसार हैं उनकी वजह से मैं पहचानूंगा। और ये वजू के आसार चमक रहे होंगे, इंसान जो आजा अपने जिस्म के वजू की वजह से धोता है वो आजा चमकेंगे कल कयामत के दिन। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये निशानी है, ये अलामत है मेरी उम्मती होने का, और जिनको मैंने नहीं देखा इस अलामत से मैं उनको कल कयामत की पहचान लूंगा। फिर इसके बाद आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ये वजू के आसार से जिनको मैं पहचानूंगा वो मेरे उम्मती हैं, और वहीं मेरे उम्मत में से ऐसे लोग भी हैं जो मेरे हौज पर तशरीफ लाएंगे, आने की कोशिश करेंगे, जिनको मैं अपने हाथ से हौज कौसर से पानी या प्याला देने की कोशिश करूंगा, ऐसे में फरिश्ते उन लोगों को दूर भी कर देंगे, कुछ लोगों को दूर भी कर देंगे। और जब मैं कहूंगा कि उन हट जाओ और इनको मेरे पास आने दो, अल्लाह के फरिश्ते कहेंगे कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम आप नहीं जानते, ये वो लोग हैं जो आपके बाद आए और उन्होंने दीन में कुछ ऐसी चीजें ईजाद कर ली जिन पर आपका हुक्म नहीं था या आपने उसका हुक्म नहीं दिया था। आप अलैहिस्सलाम फौरन कहेंगे, उनको धुतकार दिया जाएगा, जैसे एक अजनबी ऊंट को किसी हौज से धुतकार दिया जाता है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ऐसे ही इनसे अजनबियत इख्तियार कर ली जाएगी और इनको दूर भगा दिया जाएगा, और मैं खुद कहूंगा सुहकन सुहकन, मुझसे दूरी हो दूरी हो। अल्लाह अकबर। एक ही दफा में आप अलैहिस्सलाम ने दो किस्म के लोगों का जिक्र किया, एक वो जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करते हो, आप अलैहिस्सलाम की सुन्नतों पर अमल करते हो, आप पर आने वाले एतराजात का दिफा करते हो, जब तक जिंदगी रही अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत और आपके हुक्म के मुताबिक जिंदगी गुजारे हो, ऐसे लोगों के बारे में अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उनको मैं पहचान भी लूंगा और उनको ये शरफ भी नसीब होगा कि हौज़े कौसर से इनको पानी नसीब होगा। और वहीं इनके बिलमुकाबिल ऐसे लोग जिन्होंने दीन में कुछ ऐसी चीजें ईजाद कर ली हो जिनका हमारा हुक्म नहीं था, जिन पर या जिनके बारे में हमने कभी किसी को कोई तालीम नहीं दी हो, ऐसी बातें अगर किसी ने दीन में ईजाद कर ली हो तो कल क़यामत के दिन उनको वहां से धुतकार के निकाल दिया जाएगा। फिर उसके बाद अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की सोहबत, जैसा कि कहा गया कि इस दुनिया में हमें ये शरफ हासिल नहीं हुआ कि आप अलैहिस्सलाम की सोहबत नसीब होती, एक नबी का साथ मिल जाना, एक नबी की मईयत हासिल हो जाना, ये बहुत बड़े शरफ की बात है, ये बहुत बड़े शरफ की बात है। अब इसका मौका कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला ने मोमिन बंदों को अता किया है। अभी असबाब क्या है, कैसे वो शरफ हासिल होगा एक मोमिन बंदे को, आप अलैहिस्सलाम की सोहबत कैसे नसीब होगी, उन असबाब में सबसे पहले अहले इल्म ने बयान किया कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और आपकी मुताबात, आपकी इत्तिबा है,
आपने जिन बातों का हुक्म दिया उनको कबूल करते हुए उन पर अमल करना, और इन बातों से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने मना किया उनसे रुक जाने में आप अलैहिस्सलाम की सोहबत की अलामत है। मौजम तबरानी की रिवायत है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शौक में परेशान होने वाले एक शख्स आप अलैहिस्सलाम के पास आए। एक सहाबी आए और उन्होंने कहा, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम, जब हम आपके साथ होते हैं दिल हमारा बहुत खुश होता है, हम बहुत मुतमईन रहते हैं, और जैसे अपने घर चले जाते हैं, कहीं बाजार में होते हैं, आपसे दूरी और जुदाई सही नहीं जाती है, जब तक कि आपको नहीं देख लेते हमारी परेशानी खत्म नहीं होती है, आपके रुख अनवर और आपके चेहरे मुबारक का दीदार जब तक हमें नसीब नहीं होता है हमारे दिल की परेशानी खत्म नहीं होती है। ऐसे में मैं ये सोचकर और हैरान हो जाता हूँ, परेशान हो जाता हूँ कि दुनिया में तो ऐसे वैसे हम आप तक पहुंच ही जाते हैं, जब कभी चाहें आपकी रुयत और आपकी मईयत नसीब तो हो जाती है, कल कयामत के दिन आपका मकाम अलग होगा, आप अंबिया के साथ होंगे, आपका शरफ और मकाम अलग होगा, और हम तो अदना उम्मती ठहरे और हमारा मकाम कहीं और होगा, शायद कि आपकी वो रुयत आपकी मईयत हमें हासिल ना हो। तो क्या करें, आप अलैहिस्सलाम खामोश रहे और फौरन अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पर इसके बाद ये आयत सूरह निसा की नाज़िल हुई जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ये खुशखबरी सुनाई, मन युतिअल्लाह वरसूल फाउलाइका मअल्लज़ीना अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबियीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर यह आयत नाजिल हुई कि जो कोई भी अल्लाह की इताअत करे, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करे, वो लोग उन लोगों के साथ होंगे कल क़यामत के दिन जिन पर अल्लाह ताला इनाम करेंगे, और इनका इनाम क्या है, वो नबियों के साथ होंगे, वो शुहदा के साथ सिद्दीकीन के साथ होंगे, नेक लोगों के साथ होंगे, ये बेहतरीन सोहबत ऐसे लोगों को अता होगी। ये आयत जैसे ही नाजिल हुई रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स को बुलाया और आपने उस पर यह आयत पढ़ी और उसके दिल को करार हासिल हो गया, उसके दिल को इत्मीनान हासिल हुआ कि कल क़यामत के दिन भी अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की सोहबत का शरफ मुझे नसीब होगा। फिर इस तरह से सही बुखारी और सही मुस्लिम की रिवायत में दूसरा सबक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वालहाना मोहब्बत है, आप अलैहिस्सलाम से बे इंतहा मोहब्बत, ये इंसान को कल क़यामत के दिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत का शरफ अता करेगी। आप अलैहिस्सलाम से एक शख्स ने, एक सहाबी ने सवाल पूछा, मतस्सा क़यामत कब वाक़े होगी, आप अलैहिस्सलाम ने जवाब में फिर सवाल पूछा, फरमाया मादा अअदता लहा, तुमने सवाल पूछा क़यामत के बारे में कि क़यामत कब वाक़े होगी, बताओ जरा कि तुमने क़यामत के लिए तैयारी क्या की, सवाल तो क़यामत के मुताल्लिक पूछ रहे हो, वो कभी भी आएगी, आ सकती है, आएगी जरूर, लेकिन क्या तुमने उसके लिए कुछ तैयारी भी की है, क्या है तुम्हारे पास कि कल क़यामत अगर कायम हो जाए फौरन तुम्हारे पास क्या है जिसमें तुम कामयाब हो सको। उस शख्स ने कहा कि मेरे पास तो ज्यादा कुछ नहीं है, ना नमाजें ज्यादा हैं, ना रोजे ज्यादा हैं, लेकिन अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत मेरे दिल में बहुत ज्यादा है, जितनी ज्यादा मोहब्बत मैं अल्लाह और उसके रसूल से करता हूँ किसी और से कोई मोहब्बत नहीं है। आप अलैहिस्सलाम ने उनका जवाब सुनकर के फरमाया अंत मन अहब, तो चलो जिससे तुम्हें मोहब्बत है कल क़यामत के दिन तुम उनके साथ होगे, जिससे तुम्हारी मोहब्बत होगी उसके साथ तुम होगे। ये हदीस के बयान करने के बाद रावी हदीस अनस रजी अल्लाह अन बयान करते हैं कि दूसरी किसी बात से हमें उतनी खुशी नहीं हुई जितनी कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस बात से हमें खुशी हुई कि अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत अगर किसी के दिल में ऊंचे मकाम पर हो, बे इंतहा मोहब्बत अगर हो जाए, तो कल क़यामत के दिन इंसान के लिए यही काफी है नजात के लिए। और जब तकाजा यही है कि मोहब्बत अगर है अल्लाह उसके रसूल से, तकाजा यह है कि अमल भी हो, तकाजा यह है कि अमल भी हो। इसलिए कि काबिल गौर बात यह है कि अबू तालिब जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के चचा थे, सगे चचा थे, उनकी मोहब्बत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कितनी ज्यादा थी हम उसकी मिसाल पेश नहीं कर सकते हैं। एक तरफ पूरी कौम जिन्होंने आप अलैहिस्सलाम का इनकार किया और वक्तन फवक्तन आपके खिलाफ साजिशें किया करते, यहां तक कि आपके जानी दुश्मन भी बन गए थे, ऐसे में अबू तालिब आपके और आपके कौम के दरमियान एक दीवार बनकर खड़े हो गए थे। आप पर आने वाले हर साजिश का आपने मुकाबला किया, लेकिन मेरे भाइयों बताइए कि अबू तालिब का मकाम कल क़यामत के दिन अलग और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम अलग होगा, वजह क्या है? ये सोचने की बात, ये गौर करने की बात है। यहाँ काबिल गौर तलब बात यह है कि इंसान जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रसूल मानता है, नबी मानता है, मोहब्बत के दावे भी हैं, लेकिन आप अलैहिस्सलाम की सुन्नतों के मुताबिक अमल ना हो, आपकी इताअत में इत्तेबा ना हो,
आपने जिस तरीके से हुक्म दिया और अल्लाह ताला का वो फरमान वमा आताकुम रसूलु फखुज़ूह वमा नहाकुम अन्हु फन्तहू, जिस चीज से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जिस पर अमल करने का हुक्म दे उसे ले लो, और जिनसे नबी ने रोका है उनसे रुक जाओ। इस पर अगर अमल नहीं है उस बंदे का तो फिर जाहिर सी बात है अबू तालिब की मिसाल सबसे आला मिसाल समझने के लिए कि सिर्फ नबी से मोहब्बत का दावा काफी नहीं है। इन्होंने तो कोशिशें भी की थी लेकिन इत्तेबा में नाकाम रहे, आप अलैहिस्सलाम की पैरवी में नाकाम रहे, आप अलैहिस्सलाम की बताई हुई शरीयत के मुताबिक अमल ना कर पाए, कलिमा तौहीद ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार इन्होंने नहीं किया। इस वजह से इनका ठिकाना अलग और अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम का मकाम कल क़यामत के दिन अलग होगा। मौजूद हाजिरीन, एक और सबब भी जो कल क़यामत के दिन एक मोमिन बंदे को एक उम्मती को अपने नबी की सोहबत का शरफ अता कर सकती है वो ये कि इंसान को कसरत से नमाजों का अहतमाम करना चाहिए, कसरत से नमाजों का अहतमाम करना चाहिए। सही मुस्लिम की रिवायत है, रबिया बिन काब अल असलमी रज़ियल्लाहु अन्हु बयान करते हैं कि मैं अक्सर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत के लिए रात भर आपके घर का पहरा दिया करता था, आपके हुजरे का पहरा दिया करता था, इंतजार करता होता कि आपको किसी चीज की जरूरत महसूस हुई तो फौरन मैं उसको पेश कर सकूं, आपकी खिदमत कर सकूं। कहते हैं कि एक मर्तबा रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहज्जुद के लिए उठे तो मैंने आपको वजू के पानी को पेश किया, आप अलैहिस्सलाम ने मुझसे पूछा मांगो जो मांगना चाहते हो, पूछो जो पूछना चाहते हो। सहाबे रसूल यही कहा अस्अलुका मुराफ़क़तक फिल जन्नत, के अल्लाह के नबी मुझे कुछ और नहीं सिर्फ और सिर्फ जन्नत में आपका ऐसे ही आपकी ये सोहबत नसीब हो जाए जैसे मैं आपसे आज इस दुनिया में करीब हूं। मैं चाहता हूं कि कल क़यामत के दिन भी मैं आपके करीब रहूं, आपके साथ रहूं, यही मुझे सबसे बड़ी चीज नजर आती है। फिर अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अब गैर, क्या इसके अलावा भी कोई और चीज चाहते हो, तलब करना चाहते हो? फिर सहाबी ने कहा कि नहीं अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम यही चीज है, यही चीज है, आपकी सोहबत मिल जाए इससे बड़ी दौलत और कोई नहीं है, आपकी मईयत मिल जाए इससे बड़ा शरफ और मकाम कोई और नहीं है। अल्लाह अकबर, आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया फाइनी अला नफ्सी का बिकसरत सुजूद, लिहाजा अगर तुम अपनी ख्वाहिश को पूरा होते हुए देखना चाहते हो, मेरी मईयत और सोहबत को हासिल करना चाहते हो कल क़यामत के दिन जन्नत में, तो तुम्हें चाहिए कि तुम कसरत से सजदों का अहतमाम करो। मतलब यह हुआ कि नमाजों का कसरत से अहतमाम करो, नमाजों की पाबंदी किया करो। इस हदीस की रोशनी में इब्नुल क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने एक बेहतरीन बात कही हुई है, कहते हैं कि अगर इस सहाबी के अलावा कोई और आम इंसान होता तो वो अपने पेट के भरने की चीजें पूछता या अपने जिस्म को ढांकने के लिए कुछ चीजें पूछता, यानी दुनियावी अगराज व मकासिद उसके पहले पहले हो जाते, दुनियावी चीजों की वो तलब करता, जबकि सहाबा इकराम का मेयार ईमान रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत इतनी आला और उम्दा थी कि उन्होंने इस दुनिया के खत्म होने वाली चीजों को तलब नहीं किया जो फना होने वाली है कल क़यामत के दिन काम आए, जो हमेशा रहे अबदी हो, अबदी ठिकाने में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत को उन्होंने तलब किया। ये मकाम है सहाबा इकराम का, और आप अलैहिस्सलाम की सोहबत के लिए इस हदीस से बात मिलती है कि कसरत सुजूद यानी नमाजों की कसरत से पाबंदी के सबब इंशाअल्लाह कल क़यामत के दिन बंदे को अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की मुराफ़क़त मिलेगी। दूसरी बात इस हदीस से भी मालूम होती है कि सिर्फ यहाँ नबी को भी ये इख्तियार नहीं था कि सिर्फ सहाबी ने ख्वाहिश कर ली और आपने कहा कि ठीक है तुम कामयाब हो गए, अल्लाह के नबी ने उन्हें तालीम दी, तलकीन की, ताकीद की, कहा कि नमाजों की कसरत से पाबंदी करो, ये चीज है जो तुम्हें कामयाब करेगी और तुम्हारी तमन्ना पूरी होगी। हाँ ये अलग बात है कि मैं दुआ करूं फिर वो दुआ कबूल होगी तुम्हारे हक में। यहाँ दावे होते हैं, लोगों को जन्नतों की सर्टिफिकेट, जन्नत की सर्टिफिकेट्स तकसीम किए जाते हैं, बड़े बड़े ओहदे और बड़े बड़े बातें की जाती हैं। नबी होने के साथ साथ आप अलैहिस्सलाम ने अमल की तालीम दी, कहा कि अगर तुम मोहब्बत में सच्चे होना चाहते हो और अपनी तमन्ना को पूरा होते हुए, जायज तमन्ना को पूरा होते हुए देखना चाहते हो तो तुम्हें चाहिए कि तुम अमल भी करो, इत्तिबा भी करो, पैरवी भी करो। इस सहाबा इकराम ने आप अलैहिस्सलाम के इस हुक्म के मुताबिक अमल भी किया, इक्तफा नहीं किया कि नबी ने कह दिया काफी है चलो अब कामयाब हो जाएंगे, अमल किया करते थे और कसरत से नमाजों का अहतमाम किया करते। फिर इसके बाद एक और चीज रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत और मईयत कल क़यामत के दिन अता करने वाली और नसीब करने वाली चीज एक ये है कि हुस्न अखलाक से इंसान पेश आए, अपनी जिंदगी में हुस्न अखलाक को लाजिम पकड़े। सुनन तिर्मिजी की रिवायत है रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्ना मिन अहब्बिकुम इलैया व अक्रबिकुम मिन्नी मजलिसन यौम अल क़यामति अहसिनुकुम अखलाका, कहा कि कल क़यामत के दिन मेरे नजदीक सबसे ज्यादा महबूब लोग और सबसे ज्यादा करीब लोग वो होंगे जिनके अखलाक सबसे बेहतरीन होंगे।
जिनके अखलाक सबसे अच्छे होंगे, और वहीं आप अलैहिस्सलाम ने इनके बिलमुकाबिल उन लोगों का तज़किरा किया कि कल क़यामत के दिन सबसे ज्यादा मबगूज किस्म के लोग, जिनसे मुझे सबसे ज्यादा नफरत होगी, और जो लोग मुझसे बहुत दूर होंगे वो कौन है? आपने फरमाया जो फजूल बातें करते हैं, बेकार की और बेहुदा बातें करते हैं, और जब बातें कर रहे हों, दूसरी सिफत अपनी जबान को खोल खोल कर यानी तकल्लुफ के साथ, कोई बात कुछ और ही होती है, घुमा फिरा करके बातें करने वाले, तकल्लुफ से बातें करने वाले, और तीसरी सिफत आपने फरमाई कि तकब्बुर करने वाले, घमंड और फख्र करने वाले, ये तीन किस्म के लोग मुझसे बहुत दूर होंगे और शदीद नफरत मेरे दिल में इनके ताल्लुक से होगी। अल्लाह अकबर। ये सिफात अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने बयान की, और इसके बिलमुकाबिल फरमाया जो हुस्न अखलाक को अपनाएगा, अच्छे अखलाक से किसी लोगों से पेश आएगा, यह हुस्न अखलाक ऐसी चीज है कि अगर क़यामत के दिन नबी करम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत में असर कर सकती है। और मेरे भाइयों, हुस्न अखलाक की अगर बात करें तो हुस्न अखलाक के सबसे ज्यादा मुस्तहिक हमारे वालिदैन हैं, सबसे ज्यादा मुस्तहिक हमारे अपने वालिदैन हैं। दायरे को हम दूर से नापने की कोशिश करते हैं, जरूरत इस बात की है कि हम अपने अकरीबा, अपने करीब जो हैं, वहां से अपने दायरे को वसी करें, तब हमारे अंदर अखलाक आएंगे, हमारे अंदर तालीमात पर अमल करने का जज्बा आएगा। हुकूक सबसे ज्यादा जो वाजिबी हैसियत रखते हैं वो हमारे दायरे में मौजूद अफराद हैं। सबसे पहले वालिदैन, उनके साथ उसने सुलूक, उनके साथ अच्छा बर्ताव, और उनके अहकाम की फरमाबरदारी, उनकी इताअत, उनकी खिदमत, और जो कुछ उनकी जायज तमन्नाएं उनको पूरा करने की कोशिश, ये तमाम चीजें हैं जो इंसान के अच्छे अखलाक होने की अलामत है। और सबसे बढ़कर के बात यही है कि अल्लाह और उसके नबी के हक के बाद और वालिदैन का हक सबसे बड़ा है, वालिदैन का हक सबसे बड़ा है। इसीलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया कि रिदा रब्बी फी रिदा वालिदैन वसखतुल रब्बी फी सखतिल वालिदैन। वालिदैन की खुशी में अल्लाह की खुशी है, रजामंदी है, और वालिदैन की नाफरमानी में अल्लाह ताला नाराज हो जाते हैं। तो हुस्न अखलाक के अंदाजा लगाएं, जैसा कि मैंने कहा कि हम अपना दायरा दूर से लाते हैं, बाहर से कोई मिल जाए खुशी से मिलते हैं, बिल्कुल इंबिसात से, आजिज़ी इनके सारी से, दोस्त अहबाब हल्का जितना दूर अजनबी लोग मिल जाएं और अच्छे अखलाक बनने लगते हैं, हमारा अंदाज बदल जाता है। और वहीं जो हमसे करीब लोग हैं वो जैसे ऐसे हैं कि माले मुफद दिले बेरहम वाला मामला, कि जो हमसे जितने करीब उनके साथ हमारी बदसलूकी होती है, बदतमीजी होती है, जबान दराजियां होने लगती है, जवाब निकल जाते हैं, ये चीज हमें समझने की जरूरत है, ये हमारे अच्छे अखलाक की अलामत नहीं है। इसीलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगर हुस्न अखलाक की सनद और सर्टिफिकेट चाहिए तो घर वालों में सबसे अच्छे रहो, घर वालों में अच्छे रहो, इसलिए कि मैं अपने घर वालों के दरमियान सबसे अच्छा हूं। घर वाले अगर ये गवाही दें कि बंदा अच्छा है, यानी हुकूक वहां सबसे पहले आते हैं, वाजिबी हुकूक वहां आते हैं, घर वालों में अगर इंसान मकबूल है, दुआओं का मुस्तहिक, लोगों की दुआओं में शामिल होता है, तो फिर दुनिया में जहां भी जाए लोगों के साथ वो अच्छा सलूक करेगा। बाहर एक अलग सुलूक और अंदर अगर बदतमीजियां होने लगे तो फिर ये कहीं ना कहीं नाइंसाफी है, हुकूक की अदम अदायगी है। इस सिलसिले में गौर करने की जरूरत है। तो यह हुस्न अखलाक भी एक अहम अलामत और एक अहम सबब है जब कल क़यामत के दिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत का नतीजा है। फिर उसके बाद एक और चीज जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से दुरूद भेजना, आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद भेजना भी ये आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सोहबत अता करने वाली चीज है। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, सुनन तिर्मिज़ी की रिवायत है, औलन नास बी यौमल क़ियामत अक्सरुहुम अलैया सलातन, के जो लोग मुझ पर कसरत से दुरूद पढ़ते हैं, और बिलखसूस अहले इल्म ने कहा जुमा का दिन वो मुस्तहिक सबसे अफजल दिन है कि जिसमें कसरत से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पर दुरूद पढ़ना चाहिए, आप अलैहिस्सलाम पर दुरूद सलाम भेजना चाहिए, और वही सलाम दुरूद जो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम से वारिद है, जो सहाबा इकराम ने अपनी जिंदगी भर आप अलैहिस्सलाम पर दुरूद भेजा है, इसमें यही तालीम है। और इसके अलावा दुरूद हम क्यों पढ़ते हैं, क्यों अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पर दुरूद भेजा जाना चाहिए? इसलिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया इन्नल्लाहा व मलाइकातुहु युसल्लूना अलन नबी, कि अल्लाह और उसके नबी, उसके मलाइका फरिश्ते नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ते हैं। लिहाजा ए ईमान वालों, तुम भी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पढ़ो, तो अल्लाह और उसके मलाइका, उसके फरिश्तों की इक्तदा में हमें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम पर दुरूद पढ़ना चाहिए। और ये नबी के हक में से है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हक में से है कि आप पर दुरूद पढ़ा जाए। वरना आपने फरमाया कि दुनिया का सबसे बड़ा बखील शख्स वो है, सबसे बड़ा कंजूस शख्स वो है जिसके सामने मेरा नाम आए और वो मेरे नाम पर दुरूद ना पढ़े, मेरे नाम पर दुरूद ना पढ़े। तो मुबारकबाद ही है उन लोगों के हक में जो कसरत से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की अहादीस को पढ़ते हैं, सुनते हैं,
और उस नाम आने आपका नाम आने के बाद आप पर दुरूद पढ़ते हैं सलावातुल्लाह व सलामुहु अलैह। फिर उसके बाद दुरूद इसलिए भी हमें पढ़ना चाहिए कि इसके पढ़ने की वजह से हमारा ईमान मुकम्मल होता है, ईमान मुकम्मल होता है। और इसके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम, आपका एहतराम, आपका इकराम इसके जरिए से एक बंदा अदा करता है। और आप अलैहिस्सलाम से मोहब्बत होने का नतीजा ये है कि आप अलैहिस्सलाम पर कसरत से दुरूद पढ़ा जाए। और इसके अलावा भी एक फजीलत यह भी है कि बंदे की नेकियों में इजाफा होता है, कसरत से दुरूद पढ़ने पर बंदे की नेकियों में इजाफा, और वहीं इसके बिलमुकाबिल उसके गुनाह खत्म कर दिए जाते हैं, गुनाह मिट जाते हैं। अल्लाह अकबर। इसीलिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जिसने मुझ पर एक मरतबा दुरूद पढ़ा अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से उस पर 10 मरतबा रहमतें नाजिल होती हैं, 10 रहमतें नाजिल होती हैं। फिर कहीं दूसरी रिवायतों में आपने फरमाया कि उसकी वजह से उसके दराजात बुलंद होते हैं और उसके गुनाह मिटा दिए जाते हैं। फिर इस तरीके से मौजूद हाजरीन एक और भी चीज है जिसके जिस पर अमल करने की बुनियाद पर कल क़यामत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोबत एक मोमिन बंदे को एक उम्मती को आता होगी, वो है यतीम की कफालत। यतीम लड़का हो, बच्चा हो या बच्ची हो, इनकी कफालत करने वाले शख्स के सिलसिले में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अना वकाफिलुल यतीम का हातैन फिल जन्ना या यौमल क़ियामा, कि कल क़यामत के दिन मैं और यतीम की कफालत करने वाला कल क़यामत के दिन जन्नत में ऐसे होंगे। आपने इन दो उंगलियों का इशारा करके फरमाया ये जिस तरह से करीब है, आस पास है, ऐसी ही सोहबत कल क़यामत के दिन इस यतीम की कफालत करने वाले शख्स को ये मौका नसीब होगा, ये शरफ नसीब होगा, ये मकाम अता होगा। क्योंकि अल्लाह के नबी, अल्लाह का हुक्म, नबी का हुक्म है, इस पर अमल करते हुए अगर किसी के लिए सहारा बना हो, चाहे वो उसका करीबी रिश्तेदार हो उस यतीम का, या दूर का अजनबी शख्स भी हो, अगर उसने कफालत संभाली है, अहले इल्म ने कहा कि उसे भी ये मकाम हासिल होगा और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत अता होगी। और इसके अलावा एक और चीज जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत के शरफ से हमें सरफराज कर सकती है वो ये कि बेटियां जिनके पास हैं उनकी सही तरबियत करके, उनके लिए सही रिश्ते का इंतजाम कर दे, तालीम और तरबियत का इंतजाम कर दे। आप अलैहिस्सलाम की बाज़ रिवायतों में 2 बेटियों का जिक्र और बाज़ रिवायतों में 3 बेटियों का जिक्र, और फिर बाज़ रिवायतों में इन्हीं रिवायतों के साथ बेटियों के साथ साथ बहनों का भी जिक्र, जिसकी कफालत में, जिसकी जिम्मेदारी में उसकी 2 बेटियां 2 बहनें या 3 बेटियां 3 बहनें हों, और उसने उनके सिलसिले में अल्लाह ताला से डरते हुए उनके हकूक को अदा किया हो, सही तरबियत की हो और उनके लिए बेहतरीन इंतजाम उसने किए हों, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया वअहसना सोहबतहुन, उनके साथ वह अच्छा सलूक किया करता था, वत्तकल्लाह फीहिन, और उनके हकूक के सिलसिले में अल्लाह ताला से डरा करता था, वलहुल जन्ना, उसके लिए कल क़यामत के दिन जन्नत है, उसके लिए कल क़यामत के दिन जन्नत है, और आप अलैहिस्सलाम की सोहबत भी उसे अता होगी, उसके लिए अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की मैयत भी हासिल होगी। मौजूद हाजरीन, हमारी ये तमन्ना है, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत हमारे दिलों में है, आपसे वालहाना मोहब्बत है, आप अलैहिस्सलाम का हुक्म और आपकी तालीमात सुनने के बाद उस पर अमल का जज्बा हमारे दिलों में जब पैदा होता है तो ये हमारी सच्ची मोहब्बत की अलामत है। और आप अलैहिस्सलाम पर बताई जाने वाली ऐसी ज़ईफ बातें या ऐसी रिवायतें, ऐसे अक़वाल जो आप अलैहिस्सलाम ने कभी आपने तालीम नहीं दी अपनी उम्मत को, उसका दिफा करना भी हमारा फर्ज मनसबी बन जाता है। और जब हम इन चीजों के दरमियान रहते हुए रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत और इत्तिबा करेंगे तो ये शरफ ये मकाम हमें हासिल होगा जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जा बजा अहादीस में फरमाया ये वही आमाल, ये वही असबाब हैं कि जिनके सबब यहाँ इस दुनिया में हमें आपकी सोहबत, आपका साथ नसीब ना हुआ ना सही, लेकिन कल क़यामत के दिन अल्लाह ताला इंशाअल्लाह इस सोहबत से, इस मकाम से किसी को महरूम नहीं करेगा जो इन चीज़ों पर अमल करेगा। अल्लाह से यही दुआ है कि अल्लाह ताला हम तमाम को जो भी बताए गए असबाब हैं उन पर अमल करने की अल्लाह तौफीक इनायत फरमाए, अल्लाह ताला जब तक जिंदा रखे इस्लाम पर अमल करने वाला बनाकर रखे, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत हमारे दिलों में पैदा फरमाए, आप अलैहिस्सलाम की सुन्नतों पर आपकी इत्तिबा करने का जज्बा अल्लाह हमारे दिलों में पैदा फरमाए, अल्लाह जब तक जिंदा रखे इस्लाम पर ईमान पर अकीदे तौहीद पर बाकी रखे, जब फातिमा हो उसने खातिमा नसीब करे, अल्लाह ताला जो भी परेशान हाल है उनकी परेशानियों को खत्म कर दे, अल्लाह जो भी बीमार हैं उनकी बीमारियों को शिफायाबी में बदल दे, जो भी कर्ज के बोझ तले दबे हुए हैं अल्लाह ताला उनके कर्ज के असबाब को, कर्ज की अदायगी के असबाब को मुहैया फरमा, और अल्लाह ताला पूरे आलम इस्लाम में अमन की फजा को आम फरमा दे। आमीन। वाखर दुआवान अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, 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 अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।